वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल फार्मेसी स्पेशलिस्ट। फ्रेंड, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे टोरेस कफ सिरप जो कि नशे के लिए है या फिर खांसी के लिए है। फ्रेंड, टोरेस कफ सिरप में होता क्या है, कंपोजिशन क्या है, फार्मूला क्या है, मोड ऑफ एक्शन क्या है, काम कैसे करती है, कैसे हमारी बॉडी में जाने के बाद हमारी कफ को, खांसी को ट्रीट कर देती है, ठीक कर देती है। फ्रेंड, टोरेस कफ सिरप का डोज क्या है, साइड इफेक्ट क्या क्या है, टोरेस कफ सिरप की इंटरेक्शन विद अदर मेडिसिन, मतलब ऐसी कौन कौन सी मेडिसिन है या फिर दवाइयां हैं जिन्हें हमें टोरेस कफ सिरप के साथ में नहीं लेनी चाहिए, एंड टोरेस कफ सिरप का प्राइस क्या है मार्केट में, कितने में मिलती है, इन सब के बारे में आज के इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगी। फ्रेंड्स, जो हमारा टोरेस कफ सिरप है ना, वो 4 मेडिसिन का एक बेहतरीन कॉम्बिनेशन है। नंबर 1 डाइफेनहाइड्रामीन हाइड्रोक्लोराइड, नंबर 2 टर्पिन हाइड्रेट, नंबर 3 अमोनियम क्लोराइड एंड नंबर 4 सोडियम सिट्रेट। फ्रेंड्स, अब हम जान लेते हैं कि टोरेस कफ सिरप का कंपोजिशन क्या है। फ्रेंड, टोरेस कफ सिरप का ईच 5 ml प्रत्येक 5 ml कंटेन किया हुआ है डाइफेनहाइड्रामीन हाइड्रोक्लोराइड 12.5 mg, टर्पिन हाइड्रेट जो है 7.5 mg, अमोनियम क्लोराइड 125 mg एंड सोडियम सिट्रेट 55 mg। फ्रेंड्स, अब मैं आपको बताऊंगी कि टोरेस कफ सिरप का यूज क्या है, यूज और इंडिकेशंस क्या क्या है। फ्रेंड, टोरेस कफ सिरप का यूज और इंडिकेशन है कफ, खांसी में। फ्रेंड, टोरेस कफ सिरप को हम 4 टाइप की कफ या फिर खांसी में ले सकते हैं। नंबर 1 ड्राई कफ सूखी खांसी में, नंबर 2 स्मोकर कफ धूमपान वाली खांसी में, वूविंग कफ काली खांसी में एंड क्रोनिक कफ। फ्रेंड्स, क्रोनिक कफ क्या होती है? क्रोनिक कफ मतलब आमतौर पे होता क्या है, जो कफ है या फिर खांसी है वो हमें 1 or 2 वीक्स मतलब 1 या 2 हफ्ते बाद आती है और ठीक हो जाती है। बट अगर आपको जो कफ है या फिर खांसी है वो 8 हफ्ते से ज्यादा टाइम से आ रही है, 8 वीक से ज्यादा टाइम से आ रही है, तो वो है आपकी क्रोनिक कफ। फ्रेंड्स, हम टोरेस कफ सिरप को कोल्ड में जुकाम, स्नीजिंग, बार-बार छींक आना, वाटरी आइज, आंखों से पानी गिरना, रनी नोज, नाक बहना, थ्रोट इरिटेशन, गले में खराश, इन सारे सिम्टम्स में भी रिलीफ के लिए, आराम के लिए टोरेस कफ सिरप को ले सकते हैं। फ्रेंड्स, अब हम जानेंगे कि टोरेस कफ सिरप का मोड ऑफ एक्शन क्या है, काम कैसे करता है, कैसे हमारी बॉडी में जाने के बाद हमारी कफ, खांसी से डिजीज को ट्रीट कर देता है, ठीक कर देता है। समझिए फ्रेंड्स, जैसा कि हम जानते हैं कि जो हमारी टोरेस कफ सिरप मेडिसिन है वो 4 मेडिसिन का कॉम्बिनेशन है। नंबर 1 डाइफेनहाइड्रामीन हाइड्रोक्लोराइड। डाइफेनहाइड्रामीन हाइड्रोक्लोराइड क्या है? एंटी एलर्जिक है, मतलब एलर्जी की रिस्पॉन्स को इनहिबिट कर देती है, प्रिवेंट कर देती है, रोक देती है, जिसकी वजह से हमें कफ में, कोल्ड में, सर्दी, जुकाम, स्नीजिंग, बार-बार छींक आना, रनी नोज, नाक बहना, वाटरी आइज, आंखों से पानी गिरना, थ्रोट इरिटेशन, गले में खराश, इन सारे सिम्टम्स में रिलीफ मिल जाता है, आराम मिल जाता है। फ्रेंड्स, हमारे टोरेस कफ सिरप की जो सेकेंड एंड थर्ड मेडिसिन है ना, वो है टर्पिन हाइड्रेट एंड अमोनियम क्लोराइड। फ्रेंड, टर्पिन हाइड्रेट एंड अमोनियम क्लोराइड क्या है? एक्सपेक्टोरेंट है, मतलब इनका वर्क क्या है, काम क्या है? ये हमारे म्यूकस को, कफ को थिन मतलब पतला कर देते हैं, पतला करके हमारे चेस्ट से बलगम के रूप में बाहर निकाल देते हैं और हमें कफ में, खांसी में रिलीफ मिल जाता है। फ्रेंड, हमारी जो टोरेस कफ सिरप की जो 4th एंड लास्ट मेडिसिन है ना, वो है हमारी सोडियम सिट्रेट जो कि म्यूकोलाइटिक है। ये हमारे म्यूकस को, कफ को लेस थिक एंड स्टिकी मतलब पतला और कम चिपचिपा बना देती है, जिसकी वजह से वो हमारे रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट से, श्वसन से इजी वे में आसानी से बाहर निकल जाते हैं। फ्रेंड्स, अब हम जान लेते हैं कि टोरेस कफ सिरप के साइड इफेक्ट क्या क्या है। फ्रेंड, टोरेस कफ सिरप के साइड इफेक्ट हैं ड्राविनेस, नींद आना, डिजीनेस, चक्कर आना, कॉन्स्टिपेशन, कब्ज हो जाना, लॉस ऑफ एपेटाइट, भूख कम लगना, नोजिया, जी मिचलाना, हेडेक, सर दर्द, ये सारे आपके साइड इफेक्ट हैं टोरेस कफ सिरप के। फ्रेंड्स, अब हम जान लेते हैं कि इंटरएक्शन विद अदर मेडिसिन, मतलब ऐसी कौन कौन सी मेडिसिन है या फिर दवाइयां हैं जिन्हें हमें टोरेस कफ सिरप के साथ में नहीं लेनी चाहिए। फ्रेंड्स, जो हमारी एंटी डिप्रेशन मेडिसिन है ना, नंबर 1 एंटी डिप्रेशन मेडिसिन, जो एंटी डिप्रेशन मेडिसिन है उसके साथ में हमें टोरेस कफ सिरप को नहीं लेना चाहिए, मतलब डिप्रेशन में ली जाने वाली मेडिसिन या फिर दवाइयों के साथ में हमें टोरेस कफ सिरप को नहीं लेना चाहिए। नंबर 2 है हमारी सेडेटिव का एग्जांपल है बार्बिटूरेट एंड बेंजोडाइजापीन। हमें बार्बिटूरेट और बेंजोडाइजापीन के साथ भी टोरेस कफ सिरप को नहीं लेना चाहिए। नंबर 3 है हमारी ट्रांसकुलाइजर का एग्जांपल आ जाएगा डायजीपाम।
हमें डायज़ेपाम के साथ में भी टोरेस कफ सिरप को नहीं लेना चाहिए। एंड नंबर 4 है हमारा, जाएगा हमारा एल्प्राजोलम। मतलब बहुत से ऐसे लोग हैं जिनको रात को नींद ही नहीं आती तो वो एल्प्राजोलम लेते हैं, तो एल्प्राजोलम के साथ भी हमें टोरेस कफ सिरप को नहीं लेना चाहिए। एंड फोर्थ मेडिसिन है जो हमारी, वो है सिमेटिडीन एंड रेनिटिडीन। सिमेटिडीन एंड रेनिटिडीन के साथ भी हमें टोरेस कफ सिरप को नहीं लेना है। फ्रेंड्स, अब हम जान लेते हैं कि टोरेस कफ सिरप की डोज क्या लेनी चाहिए। फ्रेंड्स, जो टोरेस कफ सिरप की डोज है ना, वो आपको 5 ml लेनी है, 5 ml लेनी है इन नाइट, 1 टाइम इन नाइट, मतलब रात में लेनी है 5 ml लेनी है, या फिर 2 टाइम इन ए डे, मतलब दिन में 2 बार लेनी है, 5 ml सुबह में, 5 ml शाम में लेनी है। फ्रेंड्स, ऐसा नहीं कि मैंने जो आपको डोज बता दी आपको सिर्फ और सिर्फ मेरी बात मान के वही टोरेस कफ सिरप की डोज लेनी है या फिर अपने अकॉर्डिंग लेनी है, ऐसा नहीं है। आपके डॉक्टर ने आपकी कंडीशन को देखते हुए जो डोज प्रिस्क्राइब की है आपको वही डोज लेनी है। इस वीडियो को मैंने फार्मेसी स्टूडेंट की नॉलेज के लिए एंड आपके अवेयरनेस की पर्पज से बनाया, सो प्लीज किसी भी मेडिसिन को अपने डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन के बाद ही लें। फ्रेंड्स, अब हम बात कर लेते हैं कि टोरेस कफ सिरप का प्राइस क्या है, मार्केट में मिलती कितनी है। फ्रेंड्स, टोरेस कफ सिरप जो है वो 100 ml की जो प्राइस है वो है 99 रुपीज। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें, शेयर करें एंड मेरे चैनल फार्मेसी स्पेशलिस्ट